अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये पीसी हमने रेडी किया है राइजन 5 3600 के साथ। और साथ में इसके अंदर है A520 का मदरबोर्ड गीगाबाइट के अंदर। और इसके अलावा इसके अंदर हमने 1650 कार्ड लगाया GTX का। और ये हाइब्रिड कार्ड है, विदाउट पावर विदाउट कनेक्टर चलेगा ये कार्ड आपका। इसके अलावा इसके अंदर नॉर्मल केसिंग लगाई है बड़ी अच्छी वाली। और बाकी स्पेक्स भी आपको चेक करवाते हैं। इसके अंदर हमने जो स्पेक्स रखी हैं इसके अंदर, ये राइजन 5 3600 है। और 16 GB की हमने इसके अंदर रैम ऐड की हुई है। बहुत अच्छा प्रोसेसर है और बड़े अच्छे बजट के अंदर इनका पीसी बना है। आलमोस्ट तकरीबन को 90 95 थाउजेंड या 90 के दरमियान इनका पूरा पीसी रेडी हुआ है। एग्जैक्ट आइडिया नहीं है मुझे। और बाकी इसके अलावा अल्लाह आपका भला करे जी, ये चेक कर लें स्पेक्स। बाकी केसिंग है, हार्ड SSD वगैरह है। 500 GB हार्ड होगी, 500 की या 2 होंगी। और 256 GB NVMe के साथ हमने ये पूरा पीसी रेडी करके दिया। अगर आपको भी कोई इस तरह का पीसी चाहिए तो रब्ता करके आप बाय कर सकते हैं। डिलीवरी ऑल ओवर पाकिस्तान अवेलेबल है। व्हाट्सएप पर रब्ता करें, मैसेजेस की बजाय व्हाट्सएप पे मैसेज करें मुझे।